तिरुवॉल, वेलकम टू तिरुवॉल। वेलकम गाइस। तो आज मैं टिकट लिया और चला गया मैं ट्रेन के सामने से ट्रेन में बैठने के लिए। और मैं ट्रेन में आराम से बैठ गया। बैठने के बाद मज़े किया और उसके बाद चला आया स्टेशन पे, जो कि मैं स्टेशन में फ़ोटो लिया। उसके बाद मैं नीचे उतरा और नीचे उतर के मैं जा रहा था। उसके बाद मेट्रो में आया यार, पूरा अंधेरा था, डर भी लग रहा था गाइस। और मैं बस में बैठा और बस में बैठ के जा रहा था मन्नाडी, जो कि वहाँ के लिए बिल्कुल ही सस्ता और सस्ता टिकट है, जो कि 8 रुपये में टिकट मिलता है गाइस। 10 किलोमीटर का 8 रुपये में टिकट, देख रहे हो। हमारे हाथ में प्रूफ है, 8 रुपया, देख रहे हो। जो कि मैं निकल गया अपने मन्नाडी के लिए। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। बाय बाय।